ये लोग नया सायरन कब लगवा रहे यार? कब तक ऐसे मुंह से आवाजें निकालेंगे अपन? ओए हाथ ऊपर और पैर भी हवा में उड़ के बता। कुछ नहीं मान रहा है, इनकाउंटर होगा अब इसका। क्या कर रहा है भैया यहाँ पे रात पड़े? मैं सिर्फ मूत रहा था पेड़ पे। अगर कोई पेड़ तुम्हारे ऊपर मुतेगा तो तुमको कैसा लगेगा? कुल्हाड़ी लेके आ तो जीप में से। नहीं रुको, बहुत मुंह आ रहा है आजकल इनको। सॉरी, मैं वापस से अंदर डाल दूंगा जितनी करी है। अब मूत लो भैया यहाँ पे आराम से। हाँ ला 100 रुपए कर दो इधर।